वेलकम दोस्तों, मेरा नाम शहनवाज अहमद है और आप देख रहे हैं शहनवाज HBAC सिस्टम। तो सबसे पहले आप लोग का बहुत बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ कि आज मेरा 1000 सब्सक्राइबर हो गया है आप लोगों के सपोर्ट से। तो बस यही कहना चाहता हूँ दोस्तों, आप लोग के सपोर्ट से ही और आगे भी मुझे आप सब्सक्राइब करते रहिए, मेरे वीडियो शेयर करते रहिए ताकि मुझे और हौसला मिले, हिम्मत मिले। और आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।